वो देखिए यार, ये खड़ा हुआ है ब्राउनी का बच्चा जो किधर खड़ा हुआ है। ये यार कल रात से गुम था और ये अभी आया है यार। अभी इसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन जैसे मैंने आगे जाना है इसने आगे जाना है यार। अब मैं जा रहा हूँ आगे। तेरी भाग गया है यार उधर की तरफ। बाकी यार अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। सो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ को अच्छे से स्पेंड कर रहे होंगे। तो यार हम अपना आज का व्लॉग शुरू करते हैं। हम ओहो, ये बैठी हुई है बिल्ली, ये आ गई है यार। कल ये गायब थी यार, मेरी अचानक इस पर नज़र पड़ी है, ये आई हुई है। हाँ भाई ब्राउनी, कैसी हो? ठीक हो? आई नहीं थी तुम कल से, हैं? किधर गायब थी ब्राउनी? रेस्ट कर रही हूँ, धूप शूप यार ये लगवा रही है इधर की। हम जाते हैं अंदर। फाइनली जी हम अंदर आ चुके हैं अपने सेटअप पर यार। और इनको सुबह की मैं डाइट वगैरह तो दे दी थी, तो अभी ना देख लेते हैं कि कैसी सूरत हाल है। कबूतर नहीं दिखाई दे रहे, किधर गए हैं? वो खड़े हैं, ये खड़े हैं। मैं उधर देख रहा हूँ कि कहीं उधर ना खड़े हों, हाल के सामने ही खड़े थे। अच्छा यार, इनकी ना नेस्टिंग देखते हैं अंदर जाके, नेस्टिंग कितनी कर ली। ये देख रहे यार, इतना इन्होंने बना लिया अपना घर। ये तकरीबन आधा घंटा जो कबूतरी है ना वो इधर ही बैठी रहती है यार, और साथ में कबूतर भी आके बैठ जाता है। तो इस जगह पर ना कन्फर्म अब इन्होंने ना इधर ही अंडे देने, इधर ही ये घर पक्का कर लिया इन्होंने। तो ये मैं रात टाइम ये जो विंडोज है ना ये क्लोज कर देता हूँ, क्योंकि रात टाइम काफ़ी सर्दी होती है यार अभी। तो जैसे ही होती है ना सुबह, फिर इनको ना इस तरह कर देता हूँ कि इनको ना धूप शूप सही से लगती रहे यार। तो डायमंड डव्स का हार आपको दिखाते हैं, ये देखेगा। तो ना ये जो है ना यार ठोकरी, ये उधर चली जाती थी दरमियान में, तो फिर मैंने ना ठोकरी को इस जगह पे एडजस्ट कर दी है। तो ये इस तरह हो गया। फिर अभी ना ये जगह भी इनकी काफ़ी हो गई है खुली, तो अब ये इधर ही नेस्ट शेस्ट जो है वो बना लेंगे यार। और ये ना यार ऊपर जो मेल लेकर आया था उस टाइम, मेल में लेकर आया था, वो नीचे ही रहता है यार, इस जगह पर नहीं आता। ये जो है ना छोटी दिखाई यार दे रही है आपको, तो ये यार मेल जो है ना ये ऊपर नहीं बैठता, ये नीचे ही बैठ रहा है। जो मादी है ना वो ऊपर चली जाती है और वो इसके ऊपर बैठी रहती है, वो जाते ही नहीं है। पता नहीं ऐसा क्यों है यार। बाकी हमारे जो पैरेट्स है ना उनकी सिचुएशन में भी काफ़ी अच्छी है यार। ये देखें माशाल्लाह से, ये जो दिखाई दे रही है आपको नीली वाली यार तोती, इसने ना ये वाली मटकी संभाल लिया। और जो सबल वाली थी ना हमारी तोती, वो भी तकरीबन अंडे देने वाली है। तो एक भी लेते हैं अंडा दिए है या नहीं दिए यार। बिस्मिल्लाह करके खोलते हैं यार ये, और अंदर से देखते हैं यार। आ जाओ, ये इस मटकी के अंदर बैठी है यार वो। मैं जाता हूँ अंदर लेके जाता हूँ कैमरा। नहीं यार, अभी तक इसने नहीं दिया हुआ यार। बैठी रहती है ऐसे थोड़ा को के, लेकिन अंडा यार अभी तक इसने नहीं दिया हुआ। पता नहीं यार ये कब तक देगी अंडा, इतने दिन तक इंतज़ार करा रही है। हालांकि पूरा दिन यार इस मटकी के अंदर ही ये बैठी रहती है, लेकिन यार अंडे देने के ना कोई असरात हैं यार, अंडे देने के असरात हैं, लेकिन दे नहीं रही यार। पता नहीं ऐसा क्यों है, ये समझ नहीं आ रही यार। तो बटेर के दिखाते हैं आज। साज ने यार मैंने बटेर लेने जाना है, क्योंकि आपको पता था ना हमारा बटेर अहमद और अब्दुल्ला ने उड़ा दिया था इधर से यार। तो आज जाना है मैंने और बटेर लेकर आना है। इन सब को खुराक तो मैंने सुबह ही डाल दी थी यार, तो वो पड़ी हुई है अभी तक इनकी। तो अभी जाते हैं मार्केट में, उधर से लेकर आते हैं बटेर। दुकान पर पहुंच चुके हैं और इधर से हम अपना यार बटेर देखते हैं वो किधर है और लेते हैं। फिर इधर से कुछ दिन तक आएंगे यार फिर, और इधर से हम लेके जाएंगे एक अदद, बल्कि आपको सरप्राइज। आप गेस करें कि मैं नेक्स्ट कौन सा बर्ड्स ले रहा हूँ यार। एक लूँगा या फिंचेस लूँगा या असील मुर्गी लूँगा। तो कमेंट्स में बताना है मुझे कि मैं कौन सा लूँ यार, इनमें से असील मुर्गी लूँ या फिर फिंचेस लूँ यार। तो ये आप ज़रूर बताइएगा। मैं इधर से ना हमने थोड़ा ही ले लिया यार, असली बटेर जो है ना तो इनका हमने लिया है यार इधर से पेयर। तो ये काफ़ी अच्छा है यार। तो अभी इसको लेकर जाते हैं हम अपने सेटअप पर यार, और उधर आपको दिखाते हैं। तो भाई चुप कर जाओ, टेर लगा दिया है भी यार। एक हमने लेना है, इनका रेट पूछते हैं और फिर 3-4 दिनों तक आके लेते हैं यार। इनमें कोई पिंजरा वगैरह यार, ये देखिए इधर ये भी पड़े हुए हैं और ये भी पड़े हुए हैं यार।
तो जो चीज़ें हमने इसमें रखनी है ना, इसका रेट इनसे पूछते हैं यार। और अल्हम्दुलिल्लाह से हम आ गए हैं अपनी जंगली बटेर लेकर। ये देखें यार, इसके अंदर है, ये देखें। और साथ में इनके लिए खुराक भी ले ली है यार, जो बटेरों की होती है, तो ये ले लिया। अभी यार ऊपर जाते हैं, शाम भी हो गई है काफ़ी। भाई बटेरों आ जाओ आ जाओ आ जाओ, न्यू सेटअप के ऊपर आपको वेलकम करते हैं हम। चलिए यार इनको छोड़ते हैं अभी जाकर अंदर। बिस्मिल्लाह। इसलिए लेट हो गया था क्योंकि हमारे घर आज लगनी थी यार, ग्रिल लगानी थी हमने। अब जो हमारा है ना कार का फ्रंट गेट, उसके ऊपर लगनी थी आज ग्रिल। वो मैं आपको नीचे जाके दिखाता हूँ यार। और उससे पहले हम इनको यार अंदर ना शिफ्ट कर लेते हैं पहले। वेलकम टू न्यू होम। भाई किधर गया है हमारा बटेर? सफ़ेद वाला बटेर भी था यार एक। तो ये लो भाई, तुम्हारे लिए नए मेहमान आ गए हैं। किधर बैठे हो सफ़ेद वाले बटेर? किधर बैठा है यार सफ़ेद वाला बटेर? नज़र नहीं आ रहा अभी, पता नहीं किधर गया है यार। चलो वो आ जाएगा। हम अब इसको छोड़ते हैं गाइस अंदर अपने घर के। ये लो भाई, ये तुम्हारा है न्यू घर। आज से तुम इधर रहोगे। अच्छे अच्छे से लाइफ स्पेंड करना और जल्दी जल्दी अंडे देना। ये भी सारे बहुत गंदे बच्चे हैं, ये अंडे नहीं देते मेरे सेटअप पर। तुम लोगों ने अंडे देने हैं, ठीक है ना? शाबाश, चलो अच्छे से है ना यार। अब ना ऐसा करते हैं, इनको हम छोड़ते हैं, बिस्मिल्लाह करके इससे निकालते हैं यार बाहर। गुत्थी पहले आराम से हम खोल लेते हैं यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह पाक बरकत डालिएगा इन बटेरों के अंदर। चलो भाई निकल जाओ आराम से, खून से। ये देखिए गाइस अभी जा रहे हैं यार। चलो चलो चलो, शाबाश। न्यू घर की तरफ चले जाओ तुम लोग। ये देखिए यार आते साथ वो तो खाने लग गए हैं। चलो भाई तुम भी चले जाओ। ये यार मैं खुद निकालता हूँ इसको, ये ऐसे नहीं आएगा भाई। इधर से रास्ता है, ये रास्ता है, इधर से निकल आओ। अभी यार निकल आएगा ये भी। चलो भाई चलो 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 चलो, शाबाश शाबाश। न्यू घर की तरफ चले भी जाओ। ओ भाई साहब किधर फंस गए हो? ये देखिए यार बीच में फंसा पड़ा है यार। ये रास्ता है, ये रास्ता है। हाँ चलो। ये देखिए यार कितने अच्छे बटेर लग रहे हैं यार। देखें जंगली बटेर हैं यार ये, लेकिन यार ये हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे। ये देखो, चलो आराम से घूम से फिरते रहो यार। मैं आपको हाथ में पकड़ के भी दिखाता हूँ, ये चेक करें यार किधर गए। ये लो, ये चलो आराम से घूम से फिरते रहो। हमारा एक और दोस्त भी है इधर, उसको भी ले आते हैं साथ यार। पता नहीं वो किधर बैठा है यार, मुझे दिखाई नहीं दे रहा वो किधर है। इधर देख लेते हैं यार। हमारी कबूतरी देखे वो बैठी हुई है। हो सकता है यार ये अंडा भी दे दे, हो सकता है यार इसने अंडा भी दे दिया। कसम खुदा की यार मुझे लग रहा है इसने अंडा दे दिया है। मैंने जैसे उधर किया है कैमरा, ये वो देख कबूतरी थोड़ा और एडजस्ट हो गई है, वो देखी यार। और ये कबूतर भी अब उसके पास ही जा रहा है यार। कसम से अल्लाह करे यार ये अंडा दे दे इंशाल्लाह। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी यार। जैसे आज मैं बटेरों की वजह से खुश हूँ ना यार, इतना ज़्यादा मैं इतना ही अपने कबूतरों पर खुश हूँगा अगर वो अंडा दे दे। कबूतर ही अंदर चला गया यार अपने घर के अंदर। वो देखे गाइस, वो चला गया यार कबूतर भी। चल यार इनको मज़ीद डिस्टर्ब नहीं करते, आराम से कौन से इनको देखेंगे सुबह यार। अल्लाह करे अंडा आया वो हो यार। तो अभी बटेर को देख लेते हैं यार। जो सफ़ेद वाला बटेर है वो किधर फिर रहा है यार? इधर से देखते हैं, नीचे से इधर भी नहीं है। चलें यार किसी जगह पर फिर रहा होगा। चलें ये कि आराम सुकून से इधर फिरते रहें, वो भी आ जाएगा बटेर। तो ये थी यार हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमें लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। और कमेंट्स में ये ज़रूर बताइएगा आपको हमारे जंगली बटेर कैसे लगे यार, कितने अच्छे थे। मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई है देख कर। उम्मीद है आपको भी पसंद आएंगे यार ये।